अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करूंगी बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं वाइट चिकन कढ़ाई, वो भी सिंपल तरीके से। तो उसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए कुकिंग ऑयल। हम एक बर्तन में कुकिंग ऑयल डाल देंगे। उसके बाद हम कुटा हुआ अदरक लहसुन या अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, और वो डालने के बाद हमने इसके अंदर डाल दी है आधा किलो चिकन। और चिकन डालने के बाद अच्छी तरीके से चिकन को हमने भून लिया है। उसके बाद हमने डाल दी है दही, और दही डालते के साथ ही यानी कि हमने मसाले डाल देने हैं। कौन कौन से मसाले वो देख लीजिए आप। हमने डाले हैं जीरा पाउडर, गरम मसाला और काली मिर्च। ये तीनों डालने के बाद हम अच्छी तरीके से पकाएंगे। A few moments later. तो अब हम इसके अंदर 3 से 4 हरी मिर्च कुटी हुई डाल रहे हैं, और वो डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से थोड़ा पकाएंगे। और उसके बाद हम इसके अंदर नमक डालेंगे। नमक लास्ट में डालेंगे क्योंकि उससे उसका टेस्ट अच्छा आता है। उसके बाद जब ऑयल ऊपर आ जाएगा तो हम इसके अंदर मलाई डालेंगे। क्रीम भी आप डाल सकते हैं। हम जो घर में दूध की मलाई बचा के रखते हैं, जिससे हम मक्खन और घी वगैरह बनाते हैं, वही हमने मलाई यूज़ की है यहाँ पर। और उसको बस घुमाने के बाद यहाँ पर हम हरा धनिया के साथ सर्व कर देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि सबसे पहले मेरी वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। दुआ में याद रखिएगा।